व्हाट्स अप गाइस, जैम इज हियर एंड वेलकम बैक टू द चैनल। सो अगर आप बेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड ढूंढ रहे हो बजट के अंदर एंड अगर आप इंडिया पर 60% कीबोर्ड ढूंढ रहे हो तो थोड़ा मुश्किल है, बहुत ही महंगा पड़ जाता है इंडिया पर। बट आज हमारे पास एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन अवेलेबल है। सो इसका नाम है ANT स्पोर्ट्स की तरफ से MK1200 मिनी। सो अगर आपका बजट 2000 प्राइस कैटेगरी के अंदर है, ये वाला ऑप्शन वन ऑफ द बेस्ट है। बट बेस्ट नहीं है क्योंकि इससे बेहतर एक ऑप्शन अवेलेबल है। मैं इसके बारे में ऑब्वियसली बात करूंगा, सो आप वीडियो को पूरा देखते रहिए एंड पहले इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। सो बॉक्स के अंदर आपको एक यूज़र मैनुअल एंड एक वेलकम कार्ड मिल जाता है एंड उसके साथ एक USB-C टू USB-C ब्रेडेड केबल मिल जाता है। केबल की क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, नॉर्मल कीबोर्ड से थोड़ा हेवी है। इसका वेट अराउंड 400 ग्राम्स है। जस्ट लुक एट दिस मैन, बहुत ही अच्छे लुकिंग है। स्पेशली 60% फॉर्म फैक्टर मुझे बहुत ही अच्छा लगता है एंड इंडिया में 60% फॉर्म फैक्टर ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, हार्डली आपको 2-3 प्रोडक्ट मिल जाएगा। सो यहाँ पर अगर मैं इसका बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करूँ स्पेशली, तो इसका बिल्ड क्वालिटी कम्प्लीटली प्लास्टिक बिल्ड है, बट अच्छी क्वालिटी प्लास्टिक है। एंड जो मैकेनिकल कीबोर्ड की मेन चीज़ होता है वो है इसका स्विच। सो यहाँ पर इस कीबोर्ड पर रेड स्विच अवेलेबल है एंड रेड स्विच जो होता है वो सबसे क्वाइटेस्ट, मतलब सबसे कम नॉइस प्रोड्यूस करता है। सो इस कीबोर्ड पर रेड स्विच है, बट की प्रेस करने पर थोड़ा बहुत साउंड आता है। एक्चुअली ये स्विच की साउंड नहीं है, हर एक की को कीबोर्ड से टच होने की साउंड है। एंड इस कीबोर्ड पर 8GB के ऑप्शन भी अवेलेबल है, बट वहाँ पर एक प्रॉब्लम है मुझे स्पेशली। सो इसका जो 8GB इफेक्ट्स है बहुत ही बढ़िया इफेक्ट्स है। अगर आप गेमिंग लुक पाना चाहते हो आपकी सेटअप पर तो आप 8GB यूज़ कर सकते हो। मैं पर्सनली रेनबो इफेक्ट ऐसा कुछ 8GB मुझे पसंद नहीं होता है, मुझे एस्थेटिक वाला लाइटिंग पसंद आता है। सो यहाँ पर वही एक प्रॉब्लम है। इसका 8GB आप कंट्रोल कर सकते हो फंक्शन की एंड यहाँ पर बैक स्पेस प्रेस करके आप इसका जो कंप्लीट 8GB है वो कंट्रोल कर सकते हो। बट यहाँ पर अगर आप एक ही कलर को यूज़ करना चाहते हो वो यहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर हर एक की 8GB नहीं है। यहाँ पर आपको 3-4 सेक्शन मिल जाता है, वहाँ पर जो इंडिविजुअल कलर है वही लाइट अप होगा, बट 8GB प्रोड्यूस होने की यहाँ पर थोड़ा डिफरेंट है। सो फंक्शन की प्रेस करके बैक स्पेस प्रेस करके आप 8GB वगैरह चेंज कर सकते हो। बहुत ही अच्छा इफेक्ट्स वगैरह है यहाँ पर। बट मुझे जो प्रॉब्लम एक्चुअली है वो है इसका जो आप एक ही लाइट पर नहीं सेट कर सकते हो। और एक प्रॉब्लम है यहाँ पर इसका कुछ सॉफ्टवेयर सपोर्ट नहीं है। सो अगर आप कस्टमाइज़ करना चाहते हो, फंक्शंस की इस वगैरह को कस्टमाइज़ करना चाहते हो तो इस कीबोर्ड से वो नहीं होगा। सो ये एक और भी प्रॉब्लम है मेरे लिए स्पेशली। अगर आप नॉर्मल यूज़ करना चाहते हो जस्ट टाइपिंग के लिए, अगर आप ऑफिस वगैरह या आपके प्रोडक्टिविटी पर्पस के लिए सिर्फ टाइपिंग की ज़रूरत है तो आप डेफिनेटली ये वाला कीबोर्ड बहुत ही अच्छा ऑप्शन रहेगा। मुझे स्पेशली 60% कीबोर्ड बहुत ही अच्छे लगते हैं, बट इंडिया पर बहुत ज़्यादा ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। यही एक लौता ऑप्शन है बजट के अंदर। 5000 to 10,000 बजट है अगर आपके पास तो आप डेफिनेटली दूसरे कंट्री से इम्पोर्ट कर सकते हो, बट यहाँ पर यही एक लौता ऑप्शन अवेलेबल है। मैं स्पेशली गेमिंग और एडिटिंग के लिए यूज़ करता हूँ। हर एक की को इंडिविजुअली कस्टमाइज़ करना मेरे लिए एक इम्पॉर्टेंट बन जाता है, क्योंकि मैं इंडिविजुअल कीज़ को कस्टमाइज़ करता हूँ। एक एक की को एक एक वर्ड के लिए रखता हूँ, मतलब एक एक कमांड के लिए रखता हूँ। आपको शायद पता ही हो, अगर आप एक हाई एंड कीबोर्ड खरीदते हो जिसके साथ सॉफ्टवेयर सपोर्टेड है, वहाँ पर आप हर एक कीज़ को इंडिविजुअली कस्टमाइज़ कर सकते हो। बट इस कीबोर्ड पर वो ऑप्शन नहीं है। अगर आप एक मिनिमल सेटअप बिल्ड कर रहे हो तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है ये। सो अब बात करते हैं इसका फील एंड साउंड, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है अगर आप मैकेनिकल कीबोर्ड खरीदने जा रहे हो। तो इसका जो साउंड है बहुत ज़्यादा नहीं है, बट जो रेड स्विच है वो एक्चुअली साउंड प्रोड्यूस नहीं करता है, बट यहाँ पर इस कीबोर्ड पर थोड़ा बहुत साउंड हो रहा है। क्योंकि की कैप्स कीबोर्ड से टच कर रहा है उसका ही साउंड है, की इंडिविजुअल कीज़ को कोई साउंड नहीं है। जो क्लिकी साउंड होता है ब्लू स्विच पर या और भी कलर की स्विच पर, वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। अगर मैं फील के बारे में बात करता हूँ सो या बहुत ही कंफर्टेबल है।
बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना पड़ता है कीज़ के ऊपर, जो स्पेशली हार्ड जो कीज़ होता है, ब्लू स्विच, ब्राउन स्विच, वहाँ पर ज़्यादा प्रेस करना होता है। बट यहाँ इस कीबोर्ड पर अगर मैं फील के बारे में बात करूँ, टाइपिंग फील बहुत ही अच्छा है, बहुत ही कंफर्टेबल है। सो जो पहले मैं कह चुका था, जो इससे बेहतर एक ऑप्शन अवेलेबल है मार्केट पर, वो कीबोर्ड कॉस्मिक बाइट कंपनी से है एंड उसका प्राइस इस कीबोर्ड से थोड़ा ज़्यादा है। एंड ये जो 60% फॉर्म फैक्टर आप देख रहे हो, वहाँ पर 65% फॉर्म फैक्टर है। एंड वो कीबोर्ड की रिव्यू बहुत जल्द इस चैनल पर आ रहा है। मैं ऑलरेडी ऑर्डर कर चुका हूँ बट अभी तक रिसीव नहीं हुआ है। सो डेफिनेटली अगर आप 2000 रुपये के अंदर सीरियस हो कीबोर्ड, अगर आप मैकेनिकल कीबोर्ड खरीदना चाहते हो तो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वीक वो वीडियो अपलोड हो जाएंगे। एंड अगर आप देर से देख रहे हो इस वीडियो को तो मैं रिकमेंड करूँगा आप एक बार चैनल के अंदर जाके चेक भी कर लीजिए, और मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दूंगा। एंड अगर आप सिंपली आपके ये जो 2 इशू में बता रहा हूँ, ये आपको कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है तो इस कीबोर्ड का डेफिनेटली ले सकते हो। 60% कीबोर्ड एंड ऐसा लुक आपको और कहीं नहीं मिलेगा बजट के अंदर, 2000 प्राइस कैटेगरी के अंदर। सो अगर मैं मेरा फाइनल वर्डिक्ट के बारे में बात करूँ, अगर आपका बजट 2000 रुपीज़ है एंड जो 2 कॉइन्स में मेंशन किया हूँ इस कीबोर्ड की रिगार्डिंग, अगर आपको वो वाला ऑप्शन नहीं चाहिए, हर एक चीज़ को इंडिविजुअली कस्टमाइज़ करना आपको पसंद नहीं है या आपको नहीं चाहिए, और जो यहाँ पर लाइट्स अवेलेबल है वो आपके लिए ठीक है, तो डेफिनेटली आप इसको ले सकते हो, क्योंकि 60% कीबोर्ड इंडिया पर मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। सो यह अगर आप थोड़ा बहुत और इन्वेस्ट करना चाहते हो 200 रुपये से लेकर 400 या 500 रुपीज़ तक, तो आप डेफिनेटली कॉस्मिक बाइट की कीबोर्ड ले सकते हो। मैं डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दूंगा, दोनों ही कीबोर्ड का लिंक मिल जाएगा। आप जो आपको अच्छे लगते हो आप ले सकते हो, बट उसके पहले मैं रिकमेंड करूँगा आप मेरा कंपैरिजन वीडियो देख लीजिए एक बार, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। एंड या लाइक एंड कमेंट करना मत भूलिएगा, क्योंकि ये बहुत ही हेल्पफुल है चैनल ग्रोथ के लिए। एंड या थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव ए गुड डे।